अगर आप 3000 रुपए के बजट में बेस्ट सीलिंग फैन लेना चाहते हैं तो सिर्फ BLDC फैन का ही यूज कीजिए। मार्केट में आपको कई अलग अलग ब्रांड के अच्छे BLDC फैन 3000 रुपए की रेंज में बड़े ही आसानी से मिल जाते हैं, जिसमें से पहले नंबर पे आता है एटमबर्ग का इफिसियो अल्फा, जो कि मात्र 2700 रुपए में मिल जाएगा और ये 1200 mm का है, 35 वोट की पावर लेता है। BLDC मोटर इसके अंदर मिलेगी, साथ में ही 2 साल की वारंटी भी मिलती है। 365 RPM स्पीड रहेगी और 165 वोल्ट से लेकर 285 वोल्ट की इनपुट AC रेंज में काम करेगा। 230 mm की एयर डिलीवरी रहेगी और ये 4.3 रेटिंग के साथ में Amazon पे आपको मिल जाता है। दूसरे नंबर पे आता है ओरिएंट इलेक्ट्रिक का, ये 2800 रुपए में मिलेगा और ये कम स्पीड पे ये 5 वोट तक की कम पावर पे भी चल जाता है। BLDC मोटर का यही फायदा है कि अगर आप सबसे कम स्पीड पे चलाते हैं तो मात्र 5 वोट में ही आपका काम चल जाता है। 3 साल की वारंटी के साथ में आता है और स्पीड रहेगी 350 RPM की। 120 वोल्ट से लेकर 280 वोल्ट की रेंज में काम करेगा। अगर आपके यहाँ पे गर्मियों में वोल्टेज बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो जाता है, 120 वोल्ट तक भी चली जाएगी, तो भी ये अपनी पूरी की पूरी स्पीड के ऊपर काम करता रहेगा। 220 cm एयर डिलीवरी के साथ में आता है। थर्ड नंबर पे आता है हैवेल्स का रियो और ये भी 2800 रुपए के अराउंड मिलता है, जो कि 33 वोट की पावर कंज्यूम करता है। 2 साल की वारंटी मिलेगी, 350 RPM स्पीड रहेगी और 220 cm एयर डिलीवरी के साथ में आता है और 100% कॉपर मोटर इसके अंदर यूज की गई है। फोर्थ नंबर पे आता है क्रम्पटन का रेजियोन न्यूक्लियोड और ये पूरा 3000 रुपए में ही आपको मिलता है और ये 30 वोट की पावर कंज्यूम करेगा हाई स्पीड पे और लोएस्ट स्पीड पे 4 वोट की ही पावर कंज्यूम करेगा। इसके अलावा इसके अंदर हाइपर मोड, मॉक मोड और स्लीप मोड भी दिया गया है और BLDC मोटर है तो रिमोट से भी कंट्रोल हो जाती है। 4 साल की वारंटी रहेगी, 340 RPM की स्पीड दी गई है, 230 cm की एयर डिलीवरी मिलेगी। तो ये चारों फैन जो हमने बताए हैं ये 3000 से कम रेंज में ही आपको मिलने वाले हैं और Amazon से ही परचेज कर सकते हैं और 4 स्टार से भी ज्यादा की रेटिंग इनको मिली हुई है, तो इजीली आप इनमें से किसी भी BLDC फैन का यूज कर सकते हैं। अगर आप ये परचेज करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से डायरेक्टली आप ये परचेज कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।